উদকের পক্ষ থেকে রাজীব আর মমিতা রয়েছে আমরা সবাইকে উত্তর জীবন নিয়ে শুধু নাচ নিয়ে পঞ্চাশটা বছর জীবনের কাটিয়ে দেওয়া সত্যি এটা আমাদের কাছে এক পরম উত্তরীয় কোণে সুন্দর একটি স্মারক নাইস মেমেন্টে ফর আর বিলাভেদ पचास साल का बहुत खूबसूरत एक जर्नी रहा है और इसमें शुरुआत तो मैंने अपने गुरुओं को ही प्रणाम करना है क्योंकि उनके वजह से मैं ये सीख पाई और इसको आगे ले पाई और मेरे माँ बाप हैं जिन्होंने मुझे इसमें मेरी रुचि देखते हुए उन्होंने मुझे इस इसमें आगे बढ़ाया तो इन दोनों के बिना तो इसमें नामुमकिन था कि मैं कुछ कर पाऊँ लेकिन इसके बाद इसमें जो उतार चढ़ाव हैं उसको समझते हुए फिर भी लगन के साथ आगे बढ़ना ये एक चीज़ मुझे नृत्य ने सिखाया है कुछ हो ना हो रोज़ नृत्य करते रहते हैं हम लोग और एक साधक की तरह इसको हमने अपने आप को समर्पित किया है तो मुझे लगता है कि बहुत ऐसे मौके आए जहाँ पे गदगद गद होने का भी एक आ, महसूस हुआ कभी आंसू भी निकलते थे दर्द के मारे भी आंसू निकलते थे पैर में लेकिन फिर भी जो नृत्य में जो एक एक संतोष है एक आनंद है उसी को पकड़ के हम लोग आगे चलते गए और आ, फिर स्टूडेंट्स मेरे साथ देने लग गए और बहुत अच्छे चाहने वाले रसिक जनों के साथ आ, सानिध्य मिला तो मुझे लगता है कि बहुत एक इंटरेस्टिंग जर्नी रहा है और बहुत ट्रैवल करने को मिला पूरे भारत में बहुत कोने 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 में नृत्य नृत्य के वजह से मैं जा पाई तो ये एक भी एक बहुत खूबसूरत चीज़ है तो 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 के। ये कहना मुश्किल है मैं दिल्ली से हूँ क्योंकि दिल्ली में पली बड़ी हूँ तो मैं दिल्ली को अपने, अपना अपना घर मानती हूँ तो मुझे लगता है दिल्ली में तो मुझे बहुत प्यार मिला है क्योंकि मैं वहीं की वहीं पली बड़ी हूँ आज का तो बहुत ही गदगद होने वाली बात ही है आज क्योंकि बच्चों ने ऑर्गेनाइज़ किया है इतना सुंदर एक कार्यक्रम क्योंकि मुझे कुछ बताया भी नहीं इन लोगों ने मैं तो एक वर्कशॉप के लिए आई थी तो ये सब इन्होंने प्लान करके बहुत पहले राजीव और मऊ मेरे जो दोनों डिसाइपल्स हैं यहाँ पे उन्होंने ये सब प्लान किया है तो ये इस यही सब छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आगे काम करने की प्रेरणा देती हैं আমরা মানে ফরচুনেট যে গীতা ম্যামের ফিফটি ইয়ার্স সেলিব্রেশনটা কলকাতা করার সুযোগ পাচ্ছি কারণ এই সুযোগ সবার আসে না ভাগ্যে তো আমরা এটা সুযোগ পাচ্ছি কলকাতায় এই সেলিব্রেশন করার কারণ ওনার হাত ধরে আমরা চাই কলকাতার নৃত্যের যে ধ্রুপদীর নৃত্যের যে ধারা সেটার চেহারাটা বদলাতে আর উনি সারা ভারতবর্ষ জুড়ে একটা ক্লাসিক্যাল নাচে ধ্রুপদী নৃত্যের একজন স্তম্ভ তাই আমাকে এই সেলিব্রেশনটা করা স্টুডেন্ট হিসেবে আমাদের কাছে মহান ভাগ্যের ব্যাপার ওনার ডান্স লাইফের পঞ্চাশ বছর হয়ে গেছে সেইটা সেলিব্রেশন আমরা করতে পারছি তো এটা আমাদের কাছে বড়ো ভাগ্যের আমরা ওনার লাইফ দেখাবো উনি কিভাবে। ওনার জার্নিটাকে স্টার্ট করেছেন এখন পর্যন্ত ওনার জার্নিটাকে নিয়ে এসেছেন সেটা আমরা দেখাবো আমরা দেখাবো উনি কীভাবে স্টুডেন্টসদেরকে তালিম দিচ্ছেন এবং সেই তালিমের পরে সেই স্টুডেন্টসরা তার লেগাসি তার লেগাসিটাকে কীভাবে এগিয়ে নিয়ে যাচ্ছে যেটা আমরা এখানে কলকাতায় করার চেষ্টা করছি